ढीला छोड़ दो, गहरी सांस, ढीला छोड़ो। अभी कोई दिक्कत लग रही है? ठीक है। ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगा। ओके, ठीक है। दोनों हाथ को उठाओ। उसके नीचे साइन कर दो। यहीं पे ना? यहाँ करेंगे। हाँ, यहाँ होगा, देखो यहाँ होगा, यहाँ होगा, कभी जो यहाँ पे फील होता है ये ऐसा, ठीक है ना? रिलैक्स रखो, एकदम ढीला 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 छोड़ दो, गहरी सांस, ढीला छोड़ोगे फिर से ढीला छोड़ो, गहरी सांस, ढीला छोड़ दिए फिर से पूरी तरह ढीला छोड़ देना शरीर को। हाँ हाँ हाँ, ढीला छोड़ दो। सीधा मोड़ो। हाँ, आपस में इसको टाइट करना, ठीक है ना? टाइट करो, टाइट करो, अंदर क्लोज करो, सटा के रखो, सटा के रखो, सटा के और रिलैक्स रिलैक्स, ढीला छोड़, ढीला नहीं छोड़ना, ठीक है? बस हाँ, ठीक है। चलो टाइट किया करो, चलो टाइट करो। हाँ, अभी कोई दिक्कत लग रही है? ठीक है। जबरन टाइप हो रहा था अभी, ठीक है। यहाँ पर ठीक है। ये हल्का सा पोर्शन तो बनाना, क्या हुआ, ये कलर दबा हुआ है, दूसरा ये से उठा हुआ है, ठीक है ना? ऐसे हाँ, इसीलिए ये पोर्शन साइज जो पता है ना उसको कंटिन्यू कर रहे हो, उसमें थोड़ा समय लगेगा कि लेकिन ठीक हो, ठीक है ना? बॉडी दर्द हो सकता है।